नमस्ते इंडिया, मैं हूं शांतनु। आपका स्वागत है शांतनु टॉकीज यूट्यूब चैनल में। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस लॉजिटेक K480 मल्टी डिवाइस ब्लूटूथ कीबोर्ड, जिसके जरिए आप तीनों डिवाइस के साथ एक साथ कनेक्ट कर पाएंगे और इस कीबोर्ड को बड़ी आराम से यूज कर सकते हैं। चलिए देखते हैं वीडियो में कैसे इस कीबोर्ड को आप तीनों डिवाइस के साथ एक साथ कनेक्ट कर पाएंगे, कैसा है कीबोर्ड और कितना बढ़िया है इस लॉजिटेक K480। आज पूरा डिस्कस करेंगे। आप वीडियो को अंत तक देखते रहेगा और वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल में हम लोग बहुत ही ढेर सारा मस्ती करते हैं, उसके साथ साथ बहुत ही इंटरेस्टिंग अनबॉक्सिंग करते हैं। बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, घर बैठे बैठे कैसे आप ऑनलाइन से पैसा कमा सकते हैं उसके बारे में जानने के लिए हमारे वेबसाइट tech24daily.com में जा सकते हैं। वहां पर आपको घर बैठे बैठे ऑनलाइन से पैसा कमाने के ऊपर बहुत सारा आर्टिकल मिलेगा। आप जाकर चेक कर सकते हैं और घर बैठे बैठे पैसा कमा सकते हैं। बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो शुरू करने से पहले टेक्नोलॉजी के बारे में जो बोलूंगा सच बोलूंगा। लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए इस बॉक्स का ओवरव्यू देख लेते हैं। फ्रंट साइड में ऊपर की तरफ आपको मिलता है मल्टी डिवाइस K480 लिखा हुआ। उसका ठीक नीचे मिलता है स्विच टाइपिंग बिटवीन योर कंप्यूटर, फोन एंड टैबलेट। उसका नीचे है एक कीबोर्ड का बड़ा हुआ पिक्चर। मेरे पास व्हाइट वाला है, इसलिए आप यहाँ पर व्हाइट कीबोर्ड देख पा रहे हैं। उसका ठीक नीचे है लॉजिटेक का ब्रांडिंग। उसका ठीक बाजू में है एक कीबोर्ड किस किस के साथ कनेक्ट हो सकता है, विंडोज, मैक, क्रोम ओएस, एंड्रॉयड, आईओएस, ब्लूटूथ के जरिए इस डिवाइस को साथ कनेक्ट हो सकता है एक कीबोर्ड। इस साइड में मिलता है कीबोर्ड का पिक्चर जहां पर लिखा हुआ है मल्टी डिवाइस K480। उसका बाजू में लिखा हुआ है लॉजिटेक का ब्रांडिंग एंड कुछ बार कोडिंग। इस साइड में मिलता है 1 ईयर का वारंटी, कुछ पेपर वर्क, लॉजिटेक का कस्टमर केयर फोन नंबर आप देख पा रहे हैं। इस साइड में लिखा हुआ है वर्ल्ड लीडिंग माइक एंड कीबोर्ड कंपनी, जो लॉजिटेक क्लेम करता है। उसका बाजू में आपको मिलता है लॉजिटेक का ब्रांडिंग और उसका ठीक साइड में आपको मिलेगा इस बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलेगा वो यहाँ पर दिया हुआ है। बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा एक कीबोर्ड, कुछ पेपर वर्क, उसके साथ साथ 2 AAA बैटरी जिसके जरिए आप इस कीबोर्ड को ऑन कर सकते हैं। बैक साइड में आपको इस तरफ इस कीबोर्ड का मैन्युफैक्चरिंग डिटेल्स, प्राइस, कहां पर ये तैयार हुआ है, इसका ओरिजिनल प्राइस कितना है और किस साल का किस महीने में ये कीबोर्ड मैन्युफैक्चरिंग हुआ है, उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। इसका बाजू में आपको मिलेगा एक कीबोर्ड का कुछ अच्छा ही चीज जहां पर लिखा हुआ है टाइप ऑन एनीथिंग। आप कोई भी लैपटॉप, टैब और मोबाइल से कनेक्ट करके एक कीबोर्ड यूज कर पाएंगे। इजीली आप कोई भी डिवाइस के साथ स्विच कर सकते हैं। टाइप इन कंफर्टेबली ये कीबोर्ड में आप टाइप कर सकते हैं और इसके साथ साथ आप विंडोज और मैक एंड एंड्रॉयड एंड आईओएस डिवाइस के साथ भी कनेक्ट कर पाएंगे। इसके साथ साथ ये कीबोर्ड का कुछ बेस्ट फीचर दिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसका बारे में मैं आपको वीडियो में बाद में बताने वाला हूँ। आप जानना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं। और कुछ नहीं मिलता है बॉक्स का बैक साइड में। अब चलिए बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। इस लॉजिटेक K480 का प्राइस है 2449 रुपीज। बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बॉक्स को ओपन करने के बाद पास में आता है एक कीबोर्ड को साइड में रख देते हैं। उसके बाद देखते हैं क्या क्या मिलता है बॉक्स के अंदर। बॉक्स के अंदर आपको मिलता है कुछ पेपर वर्क इस कीबोर्ड के बारे में और कुछ नहीं है। इस प्लास्टिक रैपिंग को हटाने के बाद ये आपके सामने है ये लॉजिटेक K480 कीबोर्ड।
चलिए इसका ओवरव्यू देख लेते हैं। इस Logitech K480 कीबोर्ड का फास्ट में आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा बल्कि है ये कीबोर्ड, बट आपको नॉस्टैल्जिक फीलिंग देने वाला है ये कीबोर्ड, क्योंकि ये बहुत ही कंफर्टेबल है एंड टाइपिंग एक्सपीरियंस आपको बहुत ही अच्छे देने वाला है। आप इस कीबोर्ड का साउंड एंड क्लिकीनेस देख सकते हैं। मैं टाइप कर रहा हूँ। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको मिलता है क्वाड्री कीबोर्ड, जिसके जरिए आप विंडोज एंड मैक के साथ बड़ी आसानी से कनेक्ट कर सकते हैं। बट आपको बाजू में कोई न्यूमेरिक कीबोर्ड अलग से नहीं मिलता है इस कीबोर्ड में। ये इस कीबोर्ड का बेस्ट इफेक्ट है। इसका ठीक ऊपर में आपको मिलता है एक डायल, जहाँ पर आप तीनों डिवाइस को एक के साथ कनेक्ट कर पाएंगे बड़ी आसानी से। इसका ठीक बाजू में आपको मिलता है एक पीसी बटन और एक आई बटन। इसका बारे में मैं बाद में आपको बताने वाला हूँ, इस दोनों स्विच का फंक्शन के बारे में। इसका ठीक ऊपर में मिलता है आपको एक रबर का ग्रिप, जिसके जरिए आप एक साथ एक स्मार्टफोन और एक टैबलेट को, और इसके साथ साथ आप तीनों स्मार्टफोन को एक साथ रख पाएंगे और बड़ी स्टेबल रहते हैं इस गैपिंग के साथ, जिसके अंदर लगा हुआ है रबर की पैडिंग। ये बहुत ही डिसेंट क्वालिटी का रबर की पैडिंग है, बहुत ही अच्छे ग्रिप देने वाला है आपका स्मार्टफोन और टैबलेट को। इसका ऊपर आपको मिलता है Logitech का ब्रांडिंग, फ्रंट साइड में और कुछ नहीं मिलता है। बैक साइड में आपको मिलता है पांचों रबर की फुट पैड, जिसके जरिए एक कीबोर्ड बड़ी आराम से आपका टेबल के साथ और आपका लैब में ग्रिप हो सकते हैं। इसका ठीक ऊपर के साइड में मिलता है बैटरी कंपार्टमेंट। इसको ऐसे ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पर 2A+ का बैटरी दिया हुआ है। इसको पुल करने के बाद एक कीबोर्ड आपका कनेक्ट हो पाएंगे। इसका बाजू में आपको मिलता है बैटरी इंडिकेटर, आप देख सकते हैं इसमें ग्रीन लाइट जल रहा है। ये ऑन ऑफ का स्विच है इसका ठीक बाजू में, और कुछ नहीं मिलता है इस कीबोर्ड का बैक साइड में। यहाँ पर एक कीबोर्ड ऑफ होता है और इस तरफ एक कीबोर्ड ऑन होता है, उसके बाद ग्रीन LED लाइट जलने आप देख पा रहे हैं। अब चलिए देखते हैं एक कीबोर्ड कैसे आप आपका पीसी, लैपटॉप और स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पीसी बटन और उसके बाजू में आपको मिल रहा है एक आई का बटन। आप पीसी के जरिए आप एंड्रॉयड, विंडोज एंड क्रोम OS के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, और आई का बटन से आप iOS एंड मैक OS डिवाइस के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। बट और एक बात बोलना चाहता हूँ, आप इस कीबोर्ड को आपका स्मार्टफोन और आपका टैबलेट से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपका स्मार्टफोन का ब्लूटूथ ऑन करने के बाद आपको एक कोड ID देखने के लिए मिलेगा। उस कोड ID को इस कीबोर्ड में प्रेस करने के बाद एक कीबोर्ड आपका स्मार्टफोन और आपका टैबलेट से कनेक्ट हो पाएंगे, उसके अलावा नहीं हो पाएंगे। आप मैक और iOS डिवाइस के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो आई बटन को 3 सेकेंड के लिए होल्ड करके रखिए, उसके बाद आपको LED इंडिकेटर देखने के लिए मिलेगा। आप मैक OS और iOS डिवाइस में ब्लूटूथ ऑन करने के बाद इस कीबोर्ड का ब्लूटूथ लेन आप देख पा रहे हैं। हमारे मैक के साथ कनेक्ट करने के लिए हमारा मैक का स्क्रीन में एक ID शो हो रहा है। इस ID को हमको इस कीबोर्ड में प्रेस करना होगा, उसके बाद एंटर प्रेस करने के बाद एक कीबोर्ड हमारा मैक के साथ कनेक्ट हो पाएगा। एक बार पेयर करने के बाद आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। आप जब चाहे जब ऑन करेंगे और उसके बाद आपका डिवाइस के साथ एक कीबोर्ड कनेक्ट हो जाएगा। बट इस कीबोर्ड में अलग से आपको कोई चार्जिंग एडाप्टर और चार्जिंग पिन देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसका अंदर चार्जिंग एडाप्टर होता तो बहुत ही अच्छा होता। मैं बोलना चाहता हूँ क्या इसके अंदर इनबिल्ट बैटरी नहीं है, आपको एक्सटर्नली बैटरी डालना पड़ेगा। बट इसका अंदर जो बैटरी AAA का 2 बैटरी दिया हुआ है, इसका मदद से कंपनी का क्लेम है आप 2 साल आराम से इस बैटरी के जरिए इस कीबोर्ड को यूज कर पाएंगे।
बस और कोई खामियां नहीं लगा है मेरा इस कीबोर्ड के अंदर। इस कीबोर्ड बड़े आराम से आपका बैकपैक में डाल कर ले जा सकते हैं। बहुत ही कॉम्पैक्ट एंड छोटा कीबोर्ड है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है आपको। बस फ्रेंड, आज का वीडियो इतना ही। आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को दबा कर लाइक कर दीजिए, और हमारी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और बगल में दिया हुआ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, हंसाते रहिए और इंफॉर्मेटिव होते रहिए। नमस्ते, गुड बाय, सी यू लेटर।